ये था तेराजा, बिल्लियों की एक अजीम सल्तनत, जहां हर गली में खुशहाली थी। तेराजा का बादशाह किंग मेसन बहादुर, इंसाफ पसंद और अपनी सल्तनत का मुहाफिज। तेराजा का बादशाह किंग मैसन बहादुर, इंसाफ पसंद और अपनी सुल्तनत का मुहाफिज। और इस सल्तनत की मलका क्वीन मैन, नरम दिल, बावकार और हर गरीब का सहारा। मेसन और मैन सल्तनत के वो दो सतून थे जिनके साए में तेराजा आमन में था। लेकिन महल के अंदर एक ऐसा साया भी था जो तख्त का भूखा था। बादशाह, वो भाई जो खून का रिश्ता रखता था मगर दिल में जहर भरा था। उसे सिर्फ एक चीज चाहिए थी, तख्त। एक दिन बादशाह ने ऐलान किया, सल्तनत में जश्न होगा क्योंकि खुशखबरी आने वाली थी। मलिका मीन के यहाँ जल्द एक शहजादी पैदा होने वाली थी और पूरी सल्तनत खुशी से झूम उठी। लेकिन वही खबर बादशाह के भाई के दिल में आग बनकर जलने लगी। और फिर वो दिन आया। एक नन्ही शहजादी ने जन्म लिया जिसका नाम रखा गया फेरी। फेरी, एक ऐसी शहजादी जिसके चेहरे पर मासूमियत और तकदीर की चमक थी। महल में दुआएं हुई, बरकतें हुई और फेरी को सुल्तनत की उम्मीद कहा गया। महल में दुआएं हुई, बरकतें हुई और फेरी को सुल्तनत की उम्मीद कहा गया। वो चाचा मुस्कुरा रहा था, मगर इस मुस्कुराहट के पीछे गद्दारी छुपी थी। उसी रात उसने अपनी साजिश शुरू कर दी। दुश्मन फौज को खुफिया पैगाम भेज दिया गया। दूर से जंग के बादल उठने लगे। दुश्मन की फौज तेराजा की तरफ बढ़ रही थी। किंग मैसन ने हुक्म दिया, तेराजा के मुहाफिज तैयार हो जाएं। ये जंग हमारी इज्जत की जंग है। और फिर जंग शुरू हो गई। तलवारों की झुंकार, आग के शौले और चीखों से जमीन कांप गई। दुश्मनों ने मलका मैन को पकड़ लिया और उसे जंजीरों में जकड़ दिया, मगर मलका की आंखों में खौफ नहीं। किंग मैसन लड़ रहा था, मगर उसे अंदाजा नहीं था कि वार दुश्मन का नहीं, अपने भाई का होगा। मलका मैन ने अपनी आखिरी उम्मीद फेरी को बचाने का फैसला किया। वो उसे एक लकड़ी के संदूक में रखकर, मेरी बेटी फेरी, मुझे माफ कर देना, जाओ मेरी बेटी, और याद रखना तुम। लेकिन उसे क्या मालूम था कि वार दुश्मन का नहीं, उसके अपने भाई का होगा। संदूक बहता गया और फेरी की तकदीर उसे जंगल की तरफ ले गई। नन्ही फेरी डर गई, मगर उसे मालूम नहीं था कि उसकी हिफाजत खुद तकदीर करेगी। संदूक बहता गया और फेरी की तकदीर उसे जंगल की तरफ ले गई। तेज लहरें, चट्टानें, मगर संदूक फिर भी बहता रहा। और फिर संदूक एक आबशार के करीब पहुंच गया जहां मौत भी मुंतजिर थी। संदूक आबशार से नीचे गिराव, मगर फेरी की किस्मत अभी खत्म नहीं हुई थी। तूफान के बाद पानी पुरसकून हो गया, जैसे कुदरत ने फेरी को सहारा दिया हो। फेरी ने पहली बार बाहर की रोशनी देखी और उम्मीद ने आंख खोली। और फिर किसी के कदमों की आहट आई। शायद ये फेरी की नई जिंदगी की शुरुआत थी। जंगल के किनारे एक संदूक आया और दो अकेले बिल्ली के दिल उसे देखकर हल उठे। जंगल के किनारे एक संदूक आया और दो अकेले बिल्ली के दिल उसे देखकर हिल उठे। नन्ही फेरी ने पहली बार बाहर की रोशनी देखी और जंगल के दो नए दोस्त उसे खुशामद। उन्होंने उसे अपनी बाजुओं में उठाया जैसे अपनी औलाद हो। नन्ही फेरी ने जंगल की खुशबू महसूस की
और हर चीज उसके लिए नई थी। नन्ही फेरी ने जंगल की खुशबू महसूस की और हर चीज उसके लिए नई थी। जैसे ही दिन गुजरता, नन्ही फेरी को दौड़ना सिखाया गया। जंगल की हर राह पर तरबियत शुरू हुई। जंगल की ऊंची शाखें नन्ही फेरी को चढ़ना सिखाने के लिए थीं। नन्ही फेरी ने अपनी पहली लड़ाई की मुश्क की। हर कदम के साथ वो तेज और मजबूत होती गई। पानी के किनारे नन्ही फेरी ने अपने पहले कदम पानी में रखे। वालिदैन उसकी हिफाजत कर रहे थे। छुपना और नजर रखना नन्ही फेरी की तरबियत का अहम हिस्सा था। और फिर नन्ही फेरी ने अपनी पहली जंगी मिश्क की, जैसे वो जंगल की मुहाफिज बनने वाली थी। नन्ही फेरी अब बड़ी हो गई थी और तलवार से लड़ना सीख रही थी। जंगल में हर दोस्त उसकी हिम्मत देख रहा था। जंगल के हर दोस्त ने लड़ाई की मिश्क शुरू कर दी। फेरी ने सबको सिखाया और सब सीख रहे थे। फेरी ने अपनी तेज तलवार के साथ पहली बार स्पारिंग की। हर हरकत में वो बेहतर होती जा रही थी। फेरी ने अपनी तेज तलवार के साथ पहली बार स्पारिंग कीदा। हर हरकत में वो बेहतर होती जा रही थी। छिलांगें, दौड़ें, हर कदम में महारत। फेरी अब जंगल की तेज तरीन लड़ाका बन चुकी थी। छिलांगें, दौड़ें, हर कदम में महारत। फेरी अब जंगल की तेज तरीन लड़ाका बन चुकी थी। नन्ही फेरी ने अपनी महारत दिखा दी। नन्ही फेरी ने अपनी महारत दिखा दी। जंगल के हर दोस्त ने उसकी ताकत और हिम्मत को सलाम किया। नन्ही फेरी ने सब जंगल के जानवरों को जमा किया और कहा, नन्ही फेरी ने सब जंगल के जानवरों को जमा किया और कहा, मैं तुम्हारी रहनुमा हूँ। उसने सबको तलवार चलाना सिखाया। हर जानवर ने अपने अंदाज में मेहनत शुरू की। उसने सबको तलवार चलाना सिखाया। हर जानवर ने अपने अंदाज में मेहनत शुरू की। नन्ही फेरी ने फौज की फॉर्मेशन बनाई। सब जानवर तैयार थे अपनी बहादुरी दिखाने के लिए। फेरी ने अपनी फौज के हर फर्द को लड़ाई के मुहारत में माहिर बनाया। सबकी तलवारें और हमले तेज हो गए। फेरी ने अपनी फौज के हर फर्द को लड़ाई के मुहारत में माहिर बनाया। सबकी तलवारें और हमले तेज हो गए। अब नन्ही फेरी और उसकी जंगल की फौज तैयार थी अपने जालिम चाचा से तख्त वापस लेने के लिए। अब नन्ही फेरी और उसकी जंगल की फौज तैयार थी अपने जालिम चाचा से तख्त वापस लेने के लिए। व्हाइट शी कैट ने फैसला किया, इसे अपनी फौज और बढ़ानी होगी ताकि फतह हासिल करे। वो पहली जंगल की तरफ रवाना हुई, हर जानवर की हिमायत हासिल करने के लिए। उसने शेर को कायल किया, हमारे साथ शामिल हो, एक मजबूत फौज बनाएं। वो दीगर जंगलों में गईं, भैंसों और मगरमच्छों को अपनी फौज में शामिल किया। फड़कने वाले परिंदे और दरख्तों में लटकते बंदर भी उसके साथ थे। फौज हर जानिब बढ़ रही थी। फड़कने वाले परिंदे और दरख्तों में लटकते बंदर भी उसके साथ थे। फौज हर जाम बढ़ रही थी। वो पहली जंगल की तरफ रवाना हुई, हर जानवर की हिमायत हासिल करने के लिए। और आखिरकार व्हाइट शी कैट की फौज मुकल थी। व्हाइट शी कैट ने अपनी फौज के साथ तरखा की तरफ कदम बढ़ाया, जालिम चाचा के तख्त के लिए। व्हाइट शी कैट ने अपनी फौज के साथ तरखा की तरफ कदम बढ़ाया, जालिम चाचा के तख्त के लिए। व्हाइट शी कैट ने जंगल की फौज को बेहतरीन हिकमत अमली से लड़ाया। हर हमला बाकमाल था। अब व्हाइट शी कैट का सामना हुआ जालिम चाचा से। बाप का बदला लेने की घड़ी आ गई। तमाम जंगल के जानवर व्हाइट शी कैट के साथ थे। हर तरफ तबाही
और बहादुरी की दास्तान। ये आखिरी जंग थी। ये आखिरी जंग थी। व्हाइट शी कैट और जालिम ब्लैक अंकल आमने सामने थे। हजारों फौजी सांस रोककर देख रहे थे। तलवारें टकराईं, चिंगारियां उड़ी। व्हाइट शी कैट की रफ्तार बिजली जैसी थी और ब्लैक अंकल की ताकत पहाड़ जैसी। तलवारें टकराईं, चिंगारियां उड़ी। व्हाइट शी कैट की रफ्तार बिजली जैसी थी और ब्लैक अंकल की ताकत पहाड़ जैसी। दोनों एक दूसरे को घेर रहे थे। ये जंग सिर्फ तलवारों की नहीं थी, ये तख्त और खून की जंग थी। और फिर व्हाइट शी कैट ने आखिरी वार के लिए कदम बढ़ाया। अब जालिम चाचा का इंजाम। ये आखिरी वार था। जालिम ब्लैक अंकल की ताकत टूट गई और व्हाइट शी कैट ने साबित कर दिया, आखिरकार बुराई का खात्मा हो गया, जुल्म का ताज जमीन पर गिर गया और व्हाइट शी कैट। माँ, मैं वापस आ गई हूँ। मैं आपकी बेटी हूँ। व्हाइट शी कैट और माँ, मैं वापस आ गई हूँ। मैं आपकी बेटी हूँ। मेरी बेटी, तुम जिंदा हो। तुम वापस आ गई, मगर तुम्हारे वालिद। मेरी बेटी, तुम जिंदा हो। तुम वापस आ गई, मगर तुम्हारे वालिद। ये फतह सिर्फ मेरी नहीं, ये फतह मेरे जंगल के बहादुर दोस्तों की है। मैं तुम सबकी एहसानमंद हूँ। ये फतह सिर्फ मेरी नहीं, ये फतह मेरे जंगल के। आज व्हाइट शी कैट तेराजा की नई मलका बन गई।